तो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप? सब बड़े होंगे। तो आज दिवाली और देखिए सुबह का मौसम कैसा है। काफ़ी कोहरा लगा हुआ है और यहाँ पर आ रखी है वेजिटेबल की गाड़ी। बहुत ज़्यादा सामान आता है, पूरा एक हफ्ते के सामान आते हैं इधर ही। हफ्ते में एक बार गाड़ी आता है तो पूरा ट्रक फुल भर के आता है। ये देखिए बहुत ज़्यादा सामान इसके अंदर। ये सिर्फ एक हफ्ते का है। ये देखिए इतना बड़ा गाड़ी आ गया, वो भी सिर्फ एक हफ्ते के लिए है। ये आदमी बहुत ज़्यादा है तो ज़्यादा सामान आता है, बाकी अभी इसे खाली करने में टाइम लगता है। बहुत लंबी गाड़ी है तो सामान भी ज़्यादा आता है, तो इसलिए बड़ी गाड़ी लेके आते हैं। देखिए मैं तो यहीं आके ही देखा इतना लंबा गाड़ी, इंडिया में तो नहीं देखा था। इंडिया में होते हैं बस तो ज़्यादा ट्रक वगैरह होते हैं, लेकिन यहाँ वेजिटेबल का ऐसी ही गाड़ी आते हैं। और अब चलते हैं हम किचन में। किचन ये बॉक्स है, ये टिफ़िन पार्सल के बॉक्स है, इनमें टिफ़िन जाते हैं। और किचन में देखते हैं किचन में क्या हो रहा है। किचन में भी शांति है, कुछ नहीं हुआ अभी। और ये क्या है, बुच्चर रूम है। बुच्चर ने काटा मटन, ये फ्रेश मटन है। यहाँ ऐसे मोटे मोटे पीस काटते हैं, देख लो कैटरिंग में कैसा होता है। और ये मच्छी, ये देखिए। और उसके बाद गया मैं किचन में। किचन में क्या है, मैंने बैंगन फ्राई। तो आज पार्टी है तो आज बहुत आइटम का रेडी करना पड़ता है, तो पहले मैंने बैंगन फ्राई किया, फिर बाद में मैंने वेजिटेबल राइस का रेडी किया। इधर ऐसा बनता है वेजिटेबल राइस, वेजिटेबल डाल के और राइस दम मार के। ये देखिए पूरा फुल है आज। और चिकन इधर फ्राई होता है, मैंने पहले ही बताया था आपको, चिकन फ्राई होता है इधर। इधर तंदूर नहीं होता है। तो ये मेरा हो रहा है अभी रेडी राइस का वेजिटेबल। तो इसी के ऊपर ही पानी वानी डाल के राइस में सीधा मार दूँगा मैं। और यहाँ पर चीज़ बना रहा है दही वड़ा। ज़्यादातर साउथ साइड का आइटम है, तो ज़्यादातर साउथ का ही खाना चलता है कैटरिंग में। गल्फ में जितना कैटरिंग होगा ज़्यादातर साउथ का ही खाना चलता है। ये देखिए। और ये मेरा वेजिटेबल हो गया तो मैंने पानी डाल दिया, अभी ये उबलेगा, उसके बाद ढक्कन मारूंगा। और ये राइस हो गया रेडी। राइस दिखाने का टाइम नहीं मिला तो राइस हो गया रेडी। अभी आज काम होता है इसलिए। ये देखिए कैसे राइस, और ये राइस के है, वाइट राइस है, ये कोई बासमती राइस वगैरह नहीं है। देखिए वाइट राइस है, बहुत मुश्किल होता है इसको मारना, लेकिन फिर भी हम कर ही लेते हैं। और यहाँ और द चिकन रेडी, ऑल चिकन। देखिए तब तक यहाँ अभी काम चालू है, तब तक चिकन हो जाएगा। मेरे फिश फ्राई में था और ये हो गया चिकन रेडी। देखिए ऐसा होता है कैटरिंग में। ये लगे अंदर बूफे, ये चिल्ली फिश, होल चिकन, और ये पाइनएप्पल करी, मोटा राइस वगैरह बहुत कुछ आइटम है। और ये सैलेड, देखिए ऐसा होता है कैटरिंग में। और ये है दही वड़ा, ये देखिए वड़ा बना के दही वही डाल के उसके ऊपर तड़का मार के। और ये स्वीट, जी मैं इसके लिए स्वीट है ये कल रेडी किए थे गुलाब जामुन। अभी काउंटर ओपन होगा, ये काउंटर ओपन हुआ। और ये देखिए आदमी लोग आ गए, बहुत सारे आदमी आ गए थे। थोड़ा बिजी था तो वीडियो में बाद में बनाया। ये देखिए अंदर कितने आदमी बैठ गए मैं इसमें। और सभी बोले थे कि खाना बहुत अच्छा बना आज, क्योंकि आज का मेनू चेंज किया था पार्टी में। हमेशा जब भी पार्टी होती है तो मेनू चेंज ही करते हैं। ये देखिए। और इधर मतलब स्टाफ के साथ काफ़ी अच्छी बातचीत है, तो सब लोग अच्छे से रहते हैं, फ्रेंडली रहते हैं। और लास्ट में डाला मैंने अपना फूड वेस्ट। कितना मेरा आज फूड जो मतलब हमारा खाना बनने होता है उसमें से कितना वेस्टेज निकलता है वो भी डालना पड़ता है। कि किचन वेस्ट हो गया, प्लेट वेस्ट, जितने बूफे में बचते हैं सब वेस्ट मतलब इधर डालना पड़ता है। और यहाँ से सीधा मस्कट जाएगा, मस्कट से दुबई मलेशिया साइड, बहुत जगह जहाँ जहाँ मतलब हमारी कंपनी की ब्रांच है हर जगह भेजते हैं वहाँ से। ये देखिए कैटरिंग में ये भी सिस्टम होता है। जैसे कि हमने मतलब 2 किलो मटन लिया तो उसमें कितना वेस्टेज निकलता होता है ना, फैट वगैरह, हड्डी वगैरह कितना निकला, तो वो सबका वेट डालना पड़ता है। वेजिटेबल काटा तो कितना उसमें वेस्ट निकला उसका वेट करके डालना पड़ता है। ये देखिए इससे मालूम चलता है कि हमारा महीने में कितना मतलब कॉस्ट आ रहा है और कितना फ़ायदा कितना नुकसान हो रहा है हमें, ये सब का मतलब जानकारी हो जाता है। वैसे अच्छा होता है ये सब करना, क्योंकि मालूम होता है कि कौन सी चीज़ में से कितना वेस्टेज निकलता है, किसी ज़्यादा किसी कम निकलता है। कैटरिंग में ये सब चीज़ें सीखने को मिलती है बहुत ज़्यादा, एक आगे काम आती है।
ये देखिए हो गया हमारा ये भी खलास, आज की ड्यूटी खलास। चलते हैं बाहर। और ये देखो बाहर का मौसम कैसा है, शाम का टाइम है यहाँ 5:30-6 बजे का टाइम है। और देखिए कितना अच्छा मौसम है। देखिए शाम का टाइम पे कितना, और कैंप काफ़ी अच्छे है, साफ़ सुथरा कैंप है। देखिए सूरज कैसा है, देखिए कितना अच्छा मौसम है। ठीक है फिर, बाय बाय, मिलते हैं फिर।